दोस्तों, यहाँ पर चीकू भैया का एक्सीडेंट हो जाता है और उनके जोर से चोट लग जाती है। तभी डॉक्टर आते हैं और एम्बुलेंस की सहायता से चीकू भैया को अस्पताल ले जाते हैं और अस्पताल पहुंचकर चीकू भैया को स्ट्रक्चर में लेट आया जाता है। तभी डॉक्टर मशीन की सहायता से चीकू भैया की जांच करते हैं और उसके बाद घाव को दवा की सहायता से अच्छे से साफ करते हैं और उसके बाद दवा लगाकर एक बेहोशी का इंजेक्शन भी लगाते हैं, जिससे चीकू भैया बेहोश हो जाते हैं। पर आगे क्या हुआ वह देखने से पहले जो लोग भगवान राम के सच्चे भक्त हैं, केवल वही लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तभी डॉक्टर चीकू भैया के घाव में दवा लगा देते हैं और उसके बाद स्टेपलर से जोड़ देते हैं और ऊपर से पट्टी भी चढ़ा देते हैं। तभी कुछ देर बाद चीकू भैया जग जाते हैं।